9 बच्चों को छोड़कर आखिर मेरी बीवी कहाँ चलेगी। भाईजान वो आपकी बीवी 9 बच्चों को जन्म देने के बाद किसी और के बच्चे पैदा करने चली गई दिखे। फैसला कर लिया आपको सारी सच्चाई बताने का। बात भाईजान सच सच बताना, आपका अगला मकसद कौन सा है? देखना पड़ेगा। हालात कुछ इस तरह के थे कि मुझे पढ़ाई छोड़नी पड़ी। भाईजान को कौन सी पढ़ाई छोड़नी पड़ी? बम बनाने वाली या फिर गोलियां चलाने वाली? कैसे चलता, खैर लोगों ने तो मेरे घर का राशन नहीं चलाना फिर मैं भाई वो 9 बच्चे तो अल्लाह देता है ना, तो राशन बोलो ना अल्लाह को, दे देगा।